अरे टेस्ट का टाइम निकले जा रहा है। मिश्रा सर, आप तो फिल्मों के पंडित जी जैसा बोल रहे हैं। मुहूर्त का टाइम निकले जा रहा है। हाँ सर, ये तो बस टेस्ट है, बाद में भी तो हो सकता है। मगर बटुकनाथ सर का बर्थडे रोज रोज नहीं होता। उड़ी बाबा, टेस्ट बहुत ज्यादा होता है। इन छोटा छोटा नाजुक फूल सा बच्चों का टेस्ट का नाम सुनते ही ना देखो कैसे मुरझा गया इनका चेहरा। फूल से बच्चे ये कांटे हैं, वो भी सुई से नुकीले। बहुत डांटते हैं हमें आजकल के टीचर्स। गलत बात है, इतना परेशान नहीं करना चाहिए स्टूडेंट्स को। एक बर्थडे पार्टी होनी चाहिए। थोड़ा मन हल्का हो जाएगा हम फूल से बच्चों का। नहीं, पहले टेस्ट फिर पार्टी शार्टी। चलो टेस्ट देने। अरे अरे चलिए ना बटुकनाथ सर, आपने स्कूल तो देखा ही नहीं। हम दिखाते हैं ना, आप फिर आपकी बर्थडे पार्टी बनाएंगे। हाँ। सुधर जाओ, नहीं तो तुम्हारा सर्टिफिकेट फाड़ दूंगा, समझे? प्रिंसिपल टारस, सुना है आज क्लास टेस्ट है। मैं देखने आया हूँ, कहाँ है टेस्ट? कहाँ? बस शुरू ही होने वाला है सर। आप मेरे रूम में बैठे, मैं स्टूडेंट्स को पकड़ के लाता हूँ। अरे भाड़कर सर को भी अभी टपकना था। चलो स्टूडेंट्स को